بسم الله الرحمن الرحيم القرآن حياتي The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين آپ سبھی کا میں بہت بہت زیادہ جو ہے وہ خیر مقدم کرتی ہوں الحمدللہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ جو ہے وہ خوش نصیب سسٹرز کو موقع دیا کہ آپ جو ہے وہ احکام تجوید کے ساتھ سورۃ الملک جو ہے وہ سننے کے حقدار ہوئے الحمدللہ آپ بھی شکر ادا کریں کہ آپ کے اتنے قیمتی اوقات میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے اس خوبصورت سورت کو سننے کے لیے آپ کو موقع دیا الحمدللہ کیونکہ اس کی توفیق کے بغیر میں اور آپ یہاں جمع نہیں ہو سکتے تھے تو انشاءاللہ اس کے یہ طریقہ کار میں آپ کو بتا دوں کہ ایک ایک آیت میں جو ہے آپ کو تجوید کے اکارڈنگ کیسے اس کو ہم کو جو ہے وہ احکامات کو دیکھنا ہے تھوڑا سا وہ بریفنگ میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گی دین آپ میں پڑھوں گی میرے پیچھے آپ بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اور آپ قرآن اور پینسل لے کر بیٹھیں کہ اگر میں کسی حرف کو موٹا کہتی تو آپ کے اوپر ہے آپ کیا اس کے ایبریویشن یوز کرتی ہیں ایم لکھیں آپ بولڈ لکھیں یا جو بھی آپ کو صحیح لگے ٹھیک ہے تو اس طریقے سے آپ جو ہے وہ کر سکتی ہیں تو انشاءاللہ اللہ کے خوبصورت نام کے ساتھ ہم جو ہے وہ آغاز کرتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جس مقصد کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو جمع کیا ہے اس مقصد کو ہم پورا کر سکیں انشاءاللہ کوشش ہماری یہی ہوگی انشاءاللہ ٹھیک ہے چلے انشاءاللہ ہم اپنے سبق کی طرف آتے ہیں اور تعوذ سے شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اوکے اصل میں نے دو فون پکڑ رکھا ہے اس لیے ذرا لکھنے میں مجھے دقت ہو رہی ہے اوکے تو یہاں پر دیکھیے اعوذ ہم کو اس کو ایسے پڑھنا ہے کہ حمزہ بھی پڑھنا ہے اس کے ساتھ ساتھ عین کے ساتھ ہم کو واو مدیہ کرنا ہے ذال کو بھی ہم کو ہلکا پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم باللہ اس کو ہم ہلکا پڑھیں گے پھر اس کے بعد دیکھیں میم کو ہم کو شین میں مرج کرنا ہے توا کو ہم کو ہیوی پڑھنا ہے اور اس کے بعد نون کو ہم مرج کریں گے یہاں پر را کے ساتھ ٹھیک ہے نرجیم اس کے بعد انشاءاللہ ہم تسمیہ لیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں پہ آپ دیکھیں کہ بسم اللہ یہاں پر بی پڑھنا ہے اور میم کو آپ کو جو ہے مرج کرنا ہے ہا کے ساتھ اور بسم اللہ ایسے اس کو کوئی بھی ہیوی نہیں پڑھے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم ہاں کو را میں مرج کریں گے اکثریت غلطی جو میں نے لوگوں کی دیکھی ہے نا جب میں تلاوت سنتی ہوں تو الرحمن کہتے الرحمن اس کو ای مت پڑھیے دیکھیے کہ یہ حمزہ اور یہ ہا جو ہے نا یہ ایک ہی جگہ سے نکلتا ہے حمزہ اور ہاں جب ہم حمزہ نہیں نکالتے نا تو ہا اپنی جگہ لے لیتا ہے اور جب ہم ہاں نہیں نکالتے تو حمزہ اپنی جگہ لے لیتا ہے تو کوشش یہ کریں کہ اس کو جو ہے آپ جو ہے یعنی کہ ہر ہاں کی آواز ہی نکالیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر یہاں پہ دیکھیں تا کو ہلکا پڑھا جائے گا را کے اوپر سوری با کے اوپر کھڑا زبر ہے اس کو ون ٹو ون ٹو جیسے ہم سیکنڈ کاؤنٹس کرتے ہیں نا اتنی حرکت دینی ہے دیٹس اٹ اوکے پھر کاف کو لام میں مرج کرنا ہے آپ کو زال کے ساتھ ٹو کاؤنٹس دینا ہے یہ سب اپنے قرآن میں نوٹ کریں آپ تاکہ آپ جب بھی یو نو کہ اس کو آپ پڑھیں سورۃ الملک کو اس کے بارے میں آتا ہے نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 30 آیتوں والی جو سورت ہے نا وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے سے جھگڑے گی
दैट मीन्स उसकी फजीलत बयान करते हुए कि जो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत पर अमल करेगा कि यू नो बिफ़ोर स्लीपिंग इशा के बाद अगर वो इसको पढ़ता है तो क़यामत के दिन इंशाअल्लाह अल्लाह सुबहाना ताला के सामने ये हमारे हक़ में हमारे फेवर में झगड़ेगी हमसे। तो देखिए इतनी खूबसूरत जब हमें कौल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल रहा है तो हम क्यों इतनी कोताही करें, और इसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ें इंशाअल्लाह। ठीक है, फिर यहाँ पर जो कुरान से आप रीड करती हैं उस कुरान में आप पेंसिल से लिखें, पेन से कोई भी नहीं लिखेगा। ओके, इसको टू काउंट देना है, बी को एक काउंट, बी या दी ही, देखिए सब ज़बर ज़ेर ऐसा ना हरकत है, खींचेगा किसी को खींचना नहीं है, बी या दी ही नो, बी या दी ही जल्दी से पढ़ना है, और ही को लाम में मर्ज करेंगे, बी या दी हिल मुल्क। ओके, अच्छा मुल्क ऐसा, वह हुआ वाओ को हम जो है वो ज़बर के साथ एक हरकत देंगे, वह हुआ ऐसा नहीं पढ़ना है, इसको खींचना बिल्कुल नहीं, वह हुआ लाम के ऊपर खड़ा ज़बर है, टू काउंट्स आप दोगे, फिर कुल्ली जल्दी से पढ़ना, कुल्ली ऐसा खींचना नहीं इसको, कुल्ली शई इं, अब ये शई इं ये जो मैं गुन्ना कर रही हूँ ना ये इख्फा का गुन्ना किया मैंने, इख्फा का गुन्ना, अब ये जो लोग तजवीज़ सीखे हैं उन्हें पता होगा, वो अपनी किताब में लिख लें कि टू काउंट्स ऑफ इख्वा गुन्ना, ओके उनको करना है। क़दीर, अब देखिए ये यहाँ पे तो या मत दिया है, मैं इसको ज़्यादा क्यों खींच रही हूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह ये रूल हमने पढ़ा है रुकने स्टॉपिंग एंड नॉन स्टॉपिंग में कि जब यू नो के या मत दिया के बाद अगर कोई भी हरकत वाला हर्फ आता है तो ये जो मत दिया होता है ना इसको हम 4 to 6 काउंट दे के रुकेंगे। अच्छा ये तरीक़ेकार ये है कि शुरू मैंने अगर 4 काउंट दिया है तो हर एंड पे मुझे 4 काउंट ही देते हुए जाना है जब तक मैं एक सीटिंग में तिलावत करते रहूँगी, ये रूल है उसका। ठीक है, अच्छा फिर उसके बाद देखे इंशाल्लाह आयत नंबर 2 हम देखते हैं, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور। अब देखिए यहाँ पर भी ऐसी है अल्लाजी, अब देखिए आप बोलोगे यहाँ पे ज़बर तो नहीं है, आपने ज़बर क्यों पढ़े, हो सकता है किसी को क्वेश्चन आए, तो ये भी रूल है कि हरकत अगर नहीं है और अलीफ़ और लाम से कोई हर्फ शुरू हो रहा है आयत के शुरू में तो कंपलसरी आप इसको ज़बर दोगे। फिर एक बार सुन लें, अलिफ लाम से कोई अगर लफ्ज़ शुरू हो रहा है कुरान का आयत के शुरू में और उसके ऊपर कोई हरकत नहीं है तो आप कंपलसरी उसको ज़बर ही हरकत दोगे। ठीक है, तो यहाँ पे ज़ाल को हम लोग 2 काउंट देंगे क्योंकि या मत दिया है। खलक़ल खलक़ल, देखिए ख़्वा को आपको हैवी पढ़ना है, अल्फ़ को हैवी पढ़ना है, बेचारा लाम बीच में लाइट आ गया, ये बेचारा बड़ी गड़बड़ होती है, पता है आपको जब 2 हैवी के बीच में एक लाइट आ जाए ना तो वो भी बेचारा हैवी होता है, कैसे हॉल ओ ऐसा लोग उसको भी हैवी कर देते, बिना वजह मोटा कर दिया उसको, तो इसको आपको हैवी नहीं करना है। खलक़ल खलक़ल, और एक आसान सा आइडिया दूँ मैं आपको हैवी और लाइट लेटर्स को स्पेल करने का, लाइट लेटर्स जितने 7 ही हैं लेटर्स 29 में से जो हैवी पढ़े जाते हैं। ओके, तो आपकी जो ज़बान का एक स्टार्टिंग पॉइंट है वो एंडिंग पॉइंट है ना, तो एंडिंग पॉइंट जो हलक के थोड़ा सा करीब में होता है तो आप उसको ऊंचा करें, उस ज़बान के उस पॉइंट को ऊंचा करें। लाइट लेटर्स को स्पेल करते वक्त आपके लिप्स जो है वो फ्लैट होने चाहिए, जैसे हल्के से हम किसी को स्माइल देते हैं ना, ज़रा करके देखें स्माइल कैसे हल्का सा आपका जो लिप्स फ्लैट हुआ है ना और नीचे का होंठ। ओके, तो आपके लाइट लेटर्स को स्पेल करते वक्त ये होता है, आपने कभी शायद नोटिस नहीं किया होगा या फिर मुझे नहीं पता लेकिन मैंने नोटिस किया है। ठीक है, फॉर एग्जांपल इसी वर्ड को अगर हम लेते हैं, खलक ला ला लाम ज़बर ला, ओके तो वो लिप्स फ्लैट होता ही होता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह लाइट लेटर आराम से स्पेल हो जाते। चले फिर उसके बाद देखें कि देखिए अब ये भी एक बड़ा मसला लोगों के साथ होता है कि अगर वाव है उसके पहले ज़बर है तो अल मौता मौता ऐसा पढ़ते, माओ इट्स नॉट ए माओ इट्स ए मऊ, ऊ की आवाज़ आएगी क्योंकि वाव है इधर, कैसे खलक़ल मौता मऊ ऊ, जैसे होंठ का पोजीशन कैसे बताओ, आप मुझे देख नहीं रहे तो मुझे पता नहीं पता कैसे कैसे समझाना पड़ रहा है। ये बला चली थी देखिए पाउट करके सेल्फी लेने की, याद है किसी को पाउट करे तो आप होंठों को कैसे करते पाउट, तो बस आप समझ जाए
कि वाहुलीन को अदा करते वक्त आपके होठ ऐसे पाउट होने चाहिए, ठीक है। खलकल मौत, और पूरा इसको वन, मोर देन वन एंड लेस देन टू, आप देर नहीं बोल सकते हैं इसको। जैसे हम वन टू, जितनी देर में वन टू बोलते हैं ना, तो मोर देन वन एंड लेस देन टू, इतनी काउंटिंग देना है आपको। मऊता, ओके। फिर वाओ लाम में मर्ज होगा, या के ऊपर जो है वो देखिए खड़ा जबर है। वल हयाता, इसको भी अच्छे से अदा करें। हयाता हयाता नहीं करना है इसको, खूबसूरती सारी ख़त्म हो जाती है कुरान की, ओके। लियबलुअकुम, लियब यब वा पे कलकला करना है, लाम दोम्मा लू। फिर अब देखिए ये वा पे तो कलकला हो गया, अक्सर लोगों की गलतियाँ होती है कि काफ पे भी कलकला हो, सॉरी मीम पे भी कलकला हो जाता है। कुम लिया बलुआ, कुम कुम आई जो कुम, ऐसा नहीं पढ़ना है आपको। कुम दैट्स इट, लिप्स आपके बंद, बंद है तो बंद रखें, उसको खोले ना। और साकिन लेटर्स अक्सर करके लोगों के कलकला होते हैं, तो उससे बचने के लिए आपको क्या करना है, जो मखरज जहाँ ख़त्म हो वहीं मुंह बंद कर लें और नेक्स्ट लेटर पे चलें। कुम अयुकुम, अब देखिए आपको कुम ही आवाज़ आएगी, मैं जो पढ़ रही हूँ कुम कुम, ऐसा लहर नहीं आएगी मेरी आवाज़ में आपको, ठीक है। फिर अहसनु, अह हाँ देखिए हुरूफ़ हल्किया है, अल्हम्दुलिल्लाह वी नो। हुरूफ़ हल्किया का एक तरीक़ा मैं आपको बताऊँ निकालने का, उसको आराम से हलक से ठहरा कर आराम आराम से निकाल लें। अहसनु अहसनु अमला, ओके। आइन भी हुरूफ़ हल्किया है। अब इसको इसको देखिए, ये रूल है तनवीन में, दो ज़बर अगर आता है और इसको स्टॉप करना है तो वो मद में बदल जाता है, अलिफ़ मदिया में, चले ओके। फिर उसके बाद वह हुआ, ये देखो अक्सर लोग इसको गलती करते, वह हुआ हुआ ऐसा पढ़ते जी, नहीं इसको खींचना नहीं है बिल्कुल, क्योंकि मद नहीं है इसके साथ। वह हुवल अज़ीज़ुल गफूर, देखिए यहाँ पर वाव मदिया इसके बाद मुतहर्रिक है, इसलिए मैं इसको 4 to 6 काउंट दे रही हूँ, ठीक है, ये वजह है। चले आयत नंबर 2 सबको क्लियर है। आयत नंबर 3 इंशाल्लाह लेते हैं। देखिए ये भी अल्लाह से शुरू है। الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور। यहाँ पे भी देखिए अलिफ पर आपको क्या लगाना है, जबर लगा के पढ़ना है अल्लज़ी, ठीक है। और फिर उसके बाद खौला का, अल्हम्दुलिल्लाह इस पर हमारी बात हो गई है, बाकी ऊपर हमको कलकला करना है। सब अ, देखिए सब अ, समावाती दोनों पे खड़ा जबर है, दोनों को वन टू काउंटिंग देना है। समावाती ऐसा नहीं पढ़ना है, समावाती ऐसा भी नहीं पढ़ना है, समावाती। अच्छा फिर देखिए तनवीन के बाद तो आया है, तो इसको तोय नहीं बोलेंगे, इट्स अ तो, और यहाँ पर तो आया है तो हम इसको क्या करेंगे, इख्फा का 2 काउंट्स ऑफ गुन्ना देंगे। और फिर बा के साथ अलिफ मद्दिया आप करोगे, काफ के ऊपर तनवीन 2 ज़बर है तो आप उसको अलिफ मद्दिया करके रुकोगे। फिर मीम के साथ अलिफ मद्दिया है, 2 काउंट देना है, रॉ के ऊपर खड़ा ज़बर है, तारा ऐसा नहीं पढ़ने का, तो ऐसा भी नहीं करना है, ये बेचारा था तो बहुत लाइट है, इसको लाइट करें, रॉ को हैवी करें। फी 2 काउंट देना है, खल्क़िर्रहमानी खल्क़िर, ओके। काफ को रॉ में मर्ज करेंगे, मीम को 2 काउंट देंगे खड़ा ज़बर की वजह से। और यहाँ पर देखिए नून साकिन के बाद यहाँ पर ता आया है तो इसको भी इख्फा का 2 काउंट देंगे, और यहाँ पे फा के ऊपर खड़ा ज़बर है, 2 काउंट देंगे। मिन तफावुत, देखिए वाव के ऊपर पेश है, उथ नहीं बोलने का इसको, ऊ उतिन ऐसा नहीं पढ़ने का, पूरे चेंज कर दिया आपने तो, तफा उतिन नो इट्स रॉन्ग, वुथ ओके ठीक है। आपको वाव के साथ जो है वो पेश की आवाज़ नहीं, जैसे वूमेन हम लोग बोलते हैं वूमेन, इसको हम लोग वूमेन नहीं बोलते, वूमेन इट्स नॉट ए वूमेन, ये वूमेन उस तरीके से, ठीक है। अच्छा फिर फा को रॉ में मर्ज करेंगे, और कुछ लोग इसको गलती करते पढ़ने फार्ज फार, ऐसा नहीं पढ़ना है इसको, इसको फा में रॉ मर्ज होगा। जीम के नीचे कसरा है, देखिए जीम कसरा जी जी जे नहीं पढ़ने का, फर जेल बसरा ऐसा नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ज़ेर को जी करके पढ़ना है, आयन के नीचे ज़ेर है सॉरी, हाँ लेकिन लाम में मर्ज होगा वो। और यहाँ पर देखिए आपको रुकना नहीं है, क्योंकि लाम अलिफ इज़ ए नॉन स्टॉपिंग साइन, ओके।
नॉन स्टॉपिंग साइन है, इसलिए आप यहाँ पे रुकेंगी नहीं, नहीं तो मानी बदल जाते हैं और फिर हल तरह ये हो गया हमारा ता रो रो का हैवी करना आपको, और यहाँ पे भी इकफा का टू काउंट्स आपको देना है। म्यां फुतूर, ओके त्वा तूर त्वा फतूर फुतूर ऐसा नहीं पढ़ने का, तूर नहीं है वो, ता पेश तू नहीं है, त्वा पेश तू फुतूर, ओके रो रो अर ऐसे रो की आवाज़ भी क्लियर आनी चाहिए। क्लियर है सबको आयत नंबर 3? बोलिए। ओके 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 अल्हम्दुलिल्लाह। चलें इंशाल्लाह आयत नंबर हम जो है वो 4 पर चलते हैं। सुम्मर्जिअल बसर करतैन यंक़लिब यंक़लिब इलैकल बसर खासिअन वहुवा हसीर। सुम्मा, देखिए ये सुम्मा नहीं है, उस ऐसी आवाज़ नहीं आनी चाहिए इसमें, सुम्मा, ओके। ज़बान की नोक को थोड़ा सा बाहर निकाल के आपको सादा करना है, और यहाँ पे मीम पर आपको 2 काउंट्स ऑफ गुन्ना देना है। क्यों? जब मीम पर शद्दा आता है तो उसको भी हम गुन्ना करके पढ़ते हैं। सुम्मा, अच्छा सुम्मा ऐसे नहीं करना है, खैर यहाँ तो सवाल ही नहीं होता क्योंकि रॉ में मर्ज हो रहा है वो। सुम्मर्जिअल बसर, देखिए जीम के साथ कसरा, आइन को लाम में मर्ज करने के, स्वाद और रॉ दोनों भी यहाँ पे हैवी पढ़ा जाएगा, ठीक है। फिर रॉ के ऊपर शद्दा है तो काफ को रॉ में मर्ज करेंगे, कर रॉ, ओके तैनी। हाँ ये भी एक बात बता दूँ मैं आपको कि अगर या साकिन से पहले अगर ज़बर है तो तैने ऐसा नहीं, कर रहा तैने ऐसा नहीं पढ़ना, तय ऐसा नहीं, ए की आवाज़ नहीं आनी चाहिए बल्कि ई की आवाज़ आनी चाहिए, कर रॉ तैनी तई। और देखिए उसके बाद जेर है यहाँ पर, यानी आप तय नहीं करोगे तो पूरी खूबसूरती उसकी ख़त्म हो जाएगी। अब उसके नून साकिन के बाद यहाँ पे काफ है तो 2 काउंट्स ऑफ गुन्ना हमको देना है, बाप कल कला होगा, लिब यंक़लिब लिब लिब, तो ये आवाज़ में एक टकरार लग रही है आपको, टकराव वो, उसको कल कला कहते हैं, रिपीटेशन ऑफ साउंड, ओके। देन इलैका, देखिए यहाँ पर भी या साकिन के बाद ज़बर है, इलैका ऐसा नहीं पढ़ना है इसको, इलैका लई लई ई की आवाज़ आनी चाहिए, ओके ठीक है। फिर उसके बाद जो है इलई कल बफरू, स्वाद मुखफ़म पढ़ा जाएगा, रॉ भी यहाँ पे हैवी पढ़ा जाएगा, ख्वा यहाँ पर जो है वह हैवी पढ़ा जाएगा। हाँ एक चीज़, हमज़ा बेचारा बड़ा छोटा सा है जो किसी को नज़र ही नहीं आता है, अक्सर लोग इसको जो है वो यानी अजीब सा है, मुझे तो आता भी नहीं उस तरीके से गलत पढ़ने, लेकिन अक्सर जब मैं सुनती तो यहाँ पे देखिए कि खसिया हुआ या तो इस तरीके से अजीब सा लोग प्रोनाउंस करते हैं जो मेरी समझ से बाहर है। खौसी आऊँ व, देखिए यहाँ पर हमज़ा को अच्छे से अदा करें आप, ओके। फिर यहाँ पे वाव पे शद्दा दिख रहा है ना, तो आपको इसके साथ इसको इदगाम करना है, मर्ज करना है, आऊँ व ऐसे, ओके। हुवल ये सॉरी हुआ इसको खींचना नहीं है। फिर हसीर हसीर इसको 4 to 6 काउंट देना है। चले ठीक है, क्लियर है सबको आयत नंबर 4? ओके ओके अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह आयत नंबर 5 पर चलते हैं, छोटी सी आयत है, नहीं बड़ी है, चल देखते हैं। ओके वलक़द ज़य्यन्नस्समा दुनिया भी मसाबीहा वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन वआतदना लहुम अज़ाबस्सईर। यहाँ पर देखिए वलक़द, क़द दाल पे भी आपको कलकला करना है क्योंकि फाइल लेटर्स ऐसे हैं जिनके ऊपर अगर साकिन आ जाए तो हमको कलकला करके पढ़ना है, ठीक है। क़ाफ़ है, त्वा है, दाल है, बा है और जीम है। इसके ऊपर अगर कहीं भी आप कुरान में साकिन देखें तो इस तरीके से एक आवाज़ में आपके रिपीटेशन होना चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ पर देखें ज़य्यन्नस्समा, अच्छा इसमें भी अक्सर इतना छोटा सा वर्ड है लेकिन बहुत इसमें गलतियाँ होती हैं। देखिए यहाँ पर या के ऊपर शद्दा है, नून के ऊपर भी शद्दा है ना, तो ज़ा को या में मर्ज करेंगे, फिर ज़ा को नून में मर्ज करेंगे और नून पर गुन्ना करके पढ़ते होंगे, ओके पढ़ेंगे इसको ज़य्यन्नस। फिर सीन पे भी शद्दा है तो अक्सर इसमें जो है शद्दा पे शद्दा शद्दा पे शद्दा तो बहुत दिक्कत होती है, लेकिन आप कोशिश करें। अच्छा यहाँ पर गलती क्या होती बताऊँ मैं आपको, ओके एक मिनट, यहाँ पर गलती, अल्लाह अकबर क्यों नहीं हो रहा भाई,
ओके ठीक है। यहाँ पर जो गलती होती है ना, समा समा ऐसे करते हैं, यानी मीम का जो मद है ना उसको छोड़ देते हैं, तो ऐसा ना करें। असमा मद को पूरा करने के बाद आप क्या करें, हमज़ा की आवाज़ निकालें, तो बड़ा खूबसूरत लगेगा। फिर उसके बाद हमज़ा को जो है वो दाल में मर्ज करना है, या मत दिया, यहाँ पर टू काउंट देना है। बी मफ़ा बी हा, देखिए टू काउंट्स हरूफ़ मत दिया का। वजअलनाहा, दोनों को टू काउंट देना है, खड़ा ज़बर को भी और अलिफ मत दिया को। रुजुमलिशयातीन, रू जू देखिए पेश है लेकिन ये वाव मत दिया इसलिए टू काउंट देंगे, इसको वन काउंट देंगे। और तनवीन के बाद लाम मुशद्दा है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, विदाउट गुन्ना पढ़ना है। मन ऐसा नहीं करना है आपको, ठीक है। मल्ली शयातीन, इस तरीके से टू काउंट देंगे। यहाँ पर देखिए टू काउंट देंगे खड़ा ज़बर और या मत दिया का। फिर यहाँ पर देखिए, अक्सर यहाँ पर गलती जो होती है, म्यूट करते जिसका अनम्यूट है, यहाँ पर गलती क्या होती है, यहाँ पर अतदना पढ़ देते, अतदना, इट्स नॉट ए अतदना, इट्स ए अतदना अतदना, ठीक है। यहाँ पर आपको कलकला करना है, टू काउंट देना है। लहुम, यहाँ उड़ना से बचे, लहुम आजा बस सईद, ऐसा नहीं करना, उड़ना बिल्कुल नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर हरूफ़ हल किया है और इसे उड़ना का कोई सवाल ही नहीं था। खैर लहुम, फिर यहाँ पर बा को आप सीन में मर्ज करेंगे, अज़ाब सईर, ओके सईर, सईर सईर नहीं करेंगे इसको, सईर। तो इंशाल्लाह यहाँ तक ही रखते हैं। सुभानअल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानकअल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन या रब्बल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।